अस्सलाम वालेकुम, मैं मुनीर अहमद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवैसी ऑटोज़। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आज जो मेरा टॉपिक है वो इसे इंजन के हवाले से है। जो इंजन जैसे ही हम किक लगाते हैं या स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं तो चक चक की आवाज़ आती है। हम इसी को चेक करेंगे कि इसी का क्या मसला है और किस वजह से जो ये इंजन है वो आवाज़ कर रहा है। तो सबसे पहले मैं आपको स्टार्ट करके भी आपको इसी का आवाज़ भी सुनाऊँगा, तो आप ख़ुद भी चेक करें कि इस इंजन में कितना जो है वो चक चक का आवाज़ आ रहा है। तो ये आवाज़ क्यों करती है, किस वजह से करती है, वो भी आगे चलकर आपको बताऊंगा। और इसमें क्या मसला था वो भी मैं आपको आगे चलकर बताऊंगा। ये 2010 मॉडल है। तो इसी का सबसे पहले मैं इंजन स्टार्ट करके आपको इसका साउंड सुनाऊंगा, तो फिर आगे चलकर इसका इंजन खोल के आपको बताऊंगा कि इसमें क्या मसला था। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहें। पहले इसका आवाज़ सुनें। तो आपने इसका आवाज़ भी सुना, मैंने आपको स्टार्ट करके भी इसी का आवाज़ सुनाया है, तो आपने ख़ुद भी सुना इसका आवाज़ जो है वो कैसे चिक चिक का इंजन से आवाज़ आ रहा है। तो इसका क्या मसला है वो खोल कर मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले मैंने जो है इसका हेड सिलेंडर खोल लिया है। अब हेड सिलेंडर को हम चेक करेंगे कि इसमें क्या मसला था। सबसे पहले तो आप इसकी जो केम है वो चेक करें। आपको जूम कर के भी मैं आपको चेक करा रहा हूँ। तो ये आप ज़ाहिर देख लें कि इसके अंदर जो है वो ऑयल नहीं आ रहा। तो इसके जो राकर हैं वो भी बिल्कुल डैमेज हो गए हैं, ये आप चेक कर सकते हैं। ये राकर भी डैमेज हो गए हैं और केम भी डैमेज हो गई है। ये मैं 2 अदद जो राकर होते हैं इसमें वो आपको मैंने चेक कराए हैं कि राकर और केम ये क्यों रगड़ रहे हैं, इसमें से आवाज़ क्यों आ रहा है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और आपको हेड भी और सिलेंडर भी चेक कराऊंगा। तो ये आप पिस्टन देख सकते हैं, पिस्टन को कुछ भी नहीं है, इसमें ऑयल भी आ रहा है और ये सीज भी नहीं हुआ। और आप इस हेड को चेक करें जहाँ पर केम फिट होती है। ये ओल्ड मॉडल है तो इसमें केम के जो है वो बुश लगते हैं। अगर न्यू मॉडल होता तो इसमें बैरंग लगते। तो ये आप देख सकते हैं इसके जो बुश है वो भी डैमेज होने लगे हैं। तो इसका क्या रीज़न है वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो उम्मीद करता हूं ये आप वीडियो लास्ट तक देखते रहें। सबसे पहले ये आप चेक कर सकते हैं, ये होती है ऑयल वाली गैलरी जो हेड की तरफ आती है। जब यहाँ से जो ऑयल है वो आता है तो वो हेड की तरफ आता है। अगर क्लच बक्से से होते हुए क्रैंक शाफ्ट से आके पिस्टन में आता है वो उसी साइड से पिस्टन से आता है। और जो इसी सुराख से मोबिल आता है इसी गैलरी से, तो वो हेड की तरफ आता है। तो सबसे पहले आप इसकी गैलरी चेक कर सकते हैं। यहाँ से मोबिल का कोई निशान नहीं है, ऐसे लग रहा है कि यहाँ से मोबिल नहीं आ रहा। मोबिल आ रहा है तो कम आ रहा है। इसका क्या रीज़न होता है वो स्टेप बाय स्टेप आपको बताता रहूँगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहें। तो सबसे पहले मैंने इस गाड़ी को जो है वो साफ़ करके वॉश करके इसकी केम सामान जो है वो जो डैमेज था वो मैंने चेंज कर लिया है। इसका साइड भी मैंने खोल कर इसकी साइड की सफाई भी की है। इसी का जो मसला था वो बहुत ही यूनिक मसला था, ब्रेक मसला था। जो इसकी हेड की तरफ गैलरी आती है वो चोक हो गई थी। उसी का चोक होने का क्या मकसद था और किस वजह से ये चोक हुई वो भी एक बड़ी वजह थी कि जब हम ऑयल चेंज करते हैं, ये आप देख सकते हैं, जब हम ऑयल चेंज करते हैं उसी से मोबिल नहीं आता। नीचे मोबिल जब हम निकालते हैं तो मोबिल नहीं आता। उस टाइम हम क्या करते हैं, इसी को पेचकश मार देते हैं या तार मार देते हैं, जिसकी वजह से जो ऑयल वाली ज्वाली होती है, जो सप्लाई हो साफ़ मोबिल हो के सप्लाई होता है रैंक पिस्टन में, हेड में, बिगिन में जाता है। तो जब ये मोबिल हम निकालते हैं उसी टाइम ये मोबिल नहीं आता। तो आप इसी को क्या करते हैं, सुराख निकाल कर इसी का मोबिल निकाल लेते हैं। उसी के बाद क्या होता है कि जब हम गाड़ी को मोबिल स्टार्ट करके मोबिल डालकर स्टार्ट करते हैं, ये इसी के सुराख की वजह से जो है इसका कचरा एल पंप में चला जाता है। एल पंप से होते हुए ये जो हेड की तरफ गिर रही आती है,
उसी में जमा हो जाता है, वो सुराख बंद हो जाता है, हेड की तरफ नहीं आता। रिंग पिस्टन के थ्रू आता रहता है लेकिन हेड की तरफ नहीं आता। तो उसी वजह से ये आवाज़ कर रही थी, इसके हेड में मोबाइल नहीं आ रहा था। तो इसी वजह से जो है इसी के जो कैम है, राकर हैं, वो डैमेज भी हो गए हैं और आवाज़ भी कर रहे थे। तो इसी का मसला यही था। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो आप बिल्कुल चेक करें, अब इसका आवाज़ भी सही है और आपने इसका ऑयल पंप भी चेक किया, वो भी बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। तो इसी का जो मेन रीज़न था यही था, जब भी आप मोबाइल चेंज करें, मोबाइल ना निकले तो आपने साइड जो है वो खोल कर इसी का मोबाइल निकाल कर इसकी ऑयल पंप की जो जाली होती है वो साफ़ करके दोबारा फिट किया करें। आपने कभी भी इसके अंदर पेचकश या तार वगैरह अंदर मोबाइल वाले होल सुराख से नहीं मारनी। अगर मारोगे तो इसी का यही मसला होगा, ऑयल पंप कभी भी काम छोड़ सकता है। इसी का जो मसला था साउंड का वो यही था कि इसकी जो मोबाइल वाली जाली है वो फट गई थी, उसी से जो है कचरा क्रॉस करके साइड की तरफ जो गिर जाती है उसी में ये कचरा आ गया था, जिसकी वजह से ये इंजन आवाज़ कर रहा था। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही खड़े बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। इसी वीडियो के साथ ओवैसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त, मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।